ये 10 किलो का एलजी का मशीन डायरेक्ट ड्राइव। इसमें कितना साउंड हो रहा है पहले एक बार आप लोग साउंड सुनिए। कस्टमर का कहना है जो ये यहाँ चलता है पड़ोस तक आवाज़ जाता है। पहले एक बार साउंड सुनिए आप लोग। अब ये मशीन को खोल के देखते हैं क्या प्रॉब्लम हो रहा है इसमें। ये 80% मशीन को खोलने के बाद में मोटर वगैरह सब खोलने के बाद में भी देखता हूँ अभी भी साउंड आ रहा है। एक बार ये आप लोग इसका मोटर देख लीजिए, डायरेक्ट ड्राइव मोटर, और एक बार आपको दिखा देता हूँ हाथ से घुरा के। ये देखिए अभी भी साउंड। पूरा ड्रम निकाल दिया। पूरा ड्रम निकालने के बाद में पता चलता है जो प्रॉब्लम जो है इसके बेरिंग में है। जो ऑयल सील का नीचे जो 2 बेरिंग है, ये 2 बेरिंग ड्रम का आवाज़ कर रहा है और इसके लिए पूरा मशीन हमको खोलना पड़ गया। ये देखिए ये 2 जो बेरिंग है, ये 2 बेरिंग ही खराब है इसमें। ये 2 बेरिंग अब चेंज करना पड़ेगा। फटाफट रेड ग्रीस मार देता हूँ बेरिंग का। जो ड्रम है जहाँ पे बेरिंग बैठता है वहाँ पे ये अच्छे तरीके से रेड ग्रीस मारने के बाद में अभी बेरिंग को लाएंगे हम लोग और बेरिंग को लगाएंगे। तब तक रेड ग्रीस मार के रखता हूँ इसमें। तो पूरे तरीके से रेड ग्रीस को अच्छे तरीके से लगा लेता हूँ और ये 2 नया बेरिंग मार्केट से खरीद के लेके आता हूँ। दोनों मिला के हो गया। ठीक है, कर दिया। पूरा मशीन को टाइट करने के बाद में मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ पूरा मशीन का फिनिशिंग। और ये 2 बेरिंग जिसको चेंज किया अभी हम लोगों ने। और अभी एक बार मशीन को ऑन करके भी दिखा देता हूँ आप लोगों को जो साउंड कितना है मशीन में। साउंड हो गया कि